गुरुदेव बोलता है, ये बोलता है भाई जी का चमचा है। हमको ये बोलता है जो सब भाई जी को लगाता है, चमचा बोलता है। वो है गुड़ चट्टा, गांव काटता है भाई जी की, वो करता है, ये सब बोलता है। हमको का है? तुम बोलता है, ये बोलता है ये गणेश बोलता हम बोलता है है।